एक दिन गुरुजी शादी के कार्ड बांट रहे थे और फैन ऊपर चल रहा था। गुरुजी का लाइट एकदम हल्का सा कलर, क्रीम कलर का चोला था, एकदम प्लेन बस। तो उस पे जैसे ही वो लिख रहे थे, कार्ड लिख रहे थे, तो उनका जो सिल्क की चुन्नी थी या जो कुछ भी था वो उड़ रहा था उनके साथ साथ। तो उनपे सब पे स्याही के निशान, पेन की स्याही के निशान बन गए थे। मैंने देख रही थी। जब मुझे भी कार्ड मिला, जब घर जाने लगी, आज्ञा मिल गई, तो गुरुजी कहते हैं, आंटी। मैंने कहा जी गुरुजी। आज सोई ना, मैं ए चोला बिप्पी दे हाथों तेरे घर भेजांगा। मैंने कहा गुरुजी, इतनी खुश हो गई मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। मैंने कहा जी गुरुजी। अच्छा चलो अब आ गया। और मैं घर चली गई। घर जाके मैंने अंकल से कहा कि गुरुजी आज अपना चोला भेजेंगे, इसलिए मैं गेस्ट रूम में ही सोती हूँ। रात को घंटी बेल बजेगी तो मैं सुन लूंगी। तो अंकल ने कहा ठीक है। मैं रात को गेस्ट रूम में ही सो गई। 1 बज गया, 2 बज गए, 3 बज गए, 4 बज गए। तो मैंने सोचा गुरुजी को कहाँ याद रहा होगा कि चोला भेजना है। कोई बात नहीं, लेकिन मेरी ये सोच तो गलत थी ना। गुरुजी को नहीं याद होगा तो किसे याद रहेगा। भगवान वो तो ईश्वर है, और ईश्वर की कही हुई एक एक बात सत्य है, अटल है। और मैं 5 बजे उठ गई, बच्चों के स्कूल जाने का टाइम था। काम वाम करती रही, सारा दिन भी बीत गया। मेरी नजरें बार बार दरवाजे की तरफ जाएं, कहीं घंटी तो नहीं बजी, कहीं घंटी तो नहीं बजी। लेकिन कुछ नहीं हुआ। शाम को 4 बजे के करीब विप्पी अंकल आए। मैंने कहा अंकल, मैं तो सारी रात जागती रही, आपका इंतजार करती रही, चोले का इंतजार करती रही। गुरुजी ने कहा था कि मैं चोला भेजूंगा, लेकिन मैंने सोचा शायद गुरुजी भूल गए हैं। तो उन्होंने कहा आंटी, मैं क्या करूं। सुबह 4 बजे तो गुरुजी ने मुझे अपने वहाँ एम्पायर स्टेट से खाली किया। मैं घर गया, फिर ऑफिस गया। ऑफिस के बाद मैं अभी वहां से आपके लिए चोला लेके आया हूँ। मैंने कहा शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया अंकल आपका। और गुरुजी का शुक्राना तो हम कर ही नहीं सकते। इतने दयालु हैं, इतने कृपालु हैं। वो चोला भी गुरुजी का अब मेरे पास है। बहुत सिंपल चोला है। जैसे बाद में तो गुरुजी इतने सुंदर सुंदर चोले पहनने लगे, लेकिन जो मेरे पास है वो बिल्कुल सिंपल चोला है। वो गुरुजी की ही प्रसाद है मेरे लिए, गुरुजी की ही, क्या कहूँ, अनमोल गिफ्ट है। वो गुरुजी के जोड़े और गुरुजी का चोला।